ओम नमः शिवाय। जय भोलेनाथ, जय माता पार्वती। आप सभी श्रद्धालुओं का आस्था की आवाज़ चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज हम सुनेंगे पावन कोकिला व्रत की कथा, जो भगवान शिव और माता पार्वती की कृपा प्राप्त करने वाला अत्यंत पुण्यदायी व्रत माना जाता है। मान्यता है कि श्रद्धा और विश्वास के साथ कोकिला व्रत करने तथा इसकी कथा सुनने से दाम्पत्य जीवन में सुख शांति, परिवार में समृद्धि और सौभाग्य, मनोकामना की पूर्ति का आशीर्वाद प्राप्त होता है। आइए पूर्ण श्रद्धा और भक्ति के साथ कोकिला व्रत कथा का श्रवण करें और भगवान शिव और माता पार्वती का दिव्य आशीर्वाद प्राप्त करें। हर हर महादेव। कोकिला व्रत हिंदू धर्म का एक अत्यंत पवित्र और शुभ व्रत है, जिसे प्रमुख रूप से विवाहित महिलाएं और अविवाहित कन्याएं माता पार्वती और भगवान शिव की कृपा प्राप्त करने के लिए करती हैं। यह व्रत आषाढ़ पूर्णिमा से सावन पूर्णिमा तक रखा जाता है। धार्मिक मान्यता के अनुसार इस अवधि में माता पार्वती ने कोयल यानी कोकिला का रूप धारण कर भगवान शिव की आराधना की थी, इसलिए इस व्रत को कोकिला व्रत कहा जाता है। मान्यता है कि श्रद्धा और नियम पूर्वक इस व्रत को करने से अखंड सौभाग्य, सुखी वैवाहिक जीवन, योग जीवन साथी, संतान सुख और परिवार में सुख समृद्धि प्राप्त होती है। कोकिला व्रत आषाढ़ पूर्णिमा से प्रारंभ होकर सावन पूर्णिमा यानी रक्षाबंधन तक चलता है। पंचांग के अनुसार इसकी तिथि हर वर्ष बदलती है। इस पूरे अवधि में श्रद्धालु माता पार्वती और भगवान शिव की विशेष पूजा अर्चना करते हैं। सनातन धर्म में कोकिला व्रत का विशेष महत्व माना गया है। पौराणिक मान्यता के अनुसार माता पार्वती ने भगवान शिव को पुनः प्राप्त करने के लिए कोयल का रूप धारण कर कठोर तपस्या की थी। उनकी भक्ति और तप से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने उन्हें पुनः अपनी अर्धांगिनी के रूप में स्वीकार किया। कोकिला व्रत करने के लाभ अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है, वैवाहिक जीवन में सुख और प्रेम बढ़ता है, योग जीवन साथी मिलने की मान्यता है, परिवार में सुख शांति और समृद्धि आती है, संतान सुख और पारिवारिक खुशहाली प्राप्त होती है, माता पार्वती और भगवान शिव की विशेष कृपा भी मिलती है, मानसिक शांति और सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। कोकिला व्रत पूजा विधि। यदि आप माता पार्वती और भगवान शिव की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो यह पूजा विधि अपनाएं। प्रातः ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करें, स्वच्छ या पीले वस्त्र धारण करें, पूजा स्थल को गंगा जल से शुद्ध करें, भगवान शिव और माता पार्वती की प्रतिमा स्थापित करें, दीपक और धूप जलाएं, माता पार्वती को श्रृंगार सामग्री, लाल पुष्प और फल अर्पित करें, भगवान शिव को गंगा जल, बेलपत्र, धतूरा और चंदन अर्पित करें। ओम पार्वते नमः और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। कोकिला व्रत कथा का पाठ करें, शिव पार्वती जी की आरती करें, ब्राह्मणों और ज़रूरतमंदों को भोजन एवं दान दें। कोकिला व्रत के नियम। सात्विक भोजन करें या फलाहार रहें, क्रोध, झूठ और विवाद से दूर रहें, मांस, मदिरा तथा तामसिक भोजन का सेवन न करें, प्रतिदिन शिव पार्वती का स्मरण करें, दान पुण्य और सेवा कार्य करें, मन, वचन और कर्म से पवित्रता बनाए रखें। अब जानिए कोकिला व्रत पर क्या करें और क्या न करें। भगवान शिव और माता पार्वती की संयुक्त पूजा करें, शिवलिंग पर जल और बेलपत्र अर्पित करें, शिव चालीसा और पार्वती स्तुति का पाठ करें, ज़रूरतमंदों को अन्न और वस्त्र दान करें, विवाहित महिलाएं अखंड सौभाग्य की प्रार्थना करें, अविवाहित कन्याएं योग जीवन साथी की कामना करें। क्या नहीं करना है वो जानिए। मांस, मदिरा और तामसिक भोजन का सेवन ना करें, किसी का अपमान ना करें, क्रोध और कटु वचन से बचें, झूठ और छल कपट से दूर रहें, नकारात्मक विचारों से बचें। कोकिला व्रत के प्रमुख मंत्र हैं ओम पार्वते नमः और ओम नमः शिवाय।
इन मंत्रों का 108 बार जाप करना चाहिए। ये अत्यंत शुभ माना जाता है। कोकिला व्रत हमें धैर्य, प्रेम, समर्पण, तपस्या और अटूट विश्वास का संदेश देता है। माता पार्वती का जीवन यह प्रेरणा देता है कि सच्ची भक्ति और दृढ़ संकल्प से जीवन की हर कठिनाई को पार किया जा सकता है। आज के समय में यह व्रत केवल धार्मिक अनुष्ठान नहीं बल्कि पारिवारिक एकता, वैवाहिक विश्वास, आत्मसंयम और आध्यात्मिक संतुलन का प्रतीक भी है। यह व्रत हमें रिश्तों में प्रेम, सम्मान और धैर्य बनाए रखने की प्रेरणा देता है। कोकिला व्रत माता पार्वती और भगवान शिव की कृपा प्राप्त करने का अत्यंत शुभ अवसर है। इस व्रत को श्रद्धा और नियम पूर्वक करने से वैवाहिक सुख, सौभाग्य, मानसिक शांति, पारिवारिक समृद्धि और आध्यात्मिक उन्नति प्राप्त होने की मान्यता है। यदि हम माता पार्वती के आदर्शों को अपने जीवन में अपनाएं तो हमारा जीवन प्रेम और विश्वास और सकारात्मक ऊर्जा से भर सकता है। आप सुनिए कोकिला व्रत कथा। कोकिला व्रत कथा शिव पुराण में भी वर्णित बताई जाती है। इस कथा के अनुसार देवी सती ने भगवान को अपने जीवन साथी के रूप में पाया था। इस व्रत का प्रारंभ माता पार्वती के पूर्व जन्म में सती रूप से है। देवी सती का जन्म राजा दक्ष की बेटी के रूप में होता है। राजा दक्ष भगवान शिव से बहुत नफरत करते थे, परंतु देवी सती अपने पिता के अनुमति के बिना भगवान शिव से विवाह करती है। दक्ष सती को अपने मन से निकाल देते हैं और उसे अपने सभी अधिकारों से वंचित कर देते हैं। राजा दक्ष अपनी पुत्री सती से इतने क्रोधित होते हैं कि उन्हें अपने घर से सदैव के लिए निकाल देते हैं। राजा दक्ष एक बार यज्ञ का आयोजन करते हैं। इस यज्ञ में वह सभी लोगों को आमंत्रित करते हैं, सभी देवताओं को आमंत्रित करते हैं। ब्रह्मा, विष्णु व सभी देवी देवताओं को आमंत्रण मिलता है, परंतु भगवान शिव को नहीं बुलाया जाता है। ऐसे में जब सती को इस बात का पता चलता है कि उनके पिता दक्ष ने सभी को बुलाया लेकिन अपनी पुत्री को नहीं, तब सती से यह बात सहन ना हो पाई। सती ने शिव से आज्ञा मांगी कि वे भी अपने पिता के यज्ञ में जाना चाहती हैं। शिव ने सती से कहा कि बिना बुलाए जाना उचित नहीं होगा, फिर चाहे वह उनके पिता का घर ही क्यों न हो। सती शिव की बात से सहमत नहीं होती हैं और जिद करके अपने पिता के यज्ञ में चली जाती हैं। वह शिव से हट करके दक्ष के यज्ञ पर जाकर यह पाती हैं कि उनके पिता उन्हें पूर्ण रूप से तिरस्कृत करते हैं। राजा दक्ष केवल सती का ही नहीं बल्कि भगवान शिव का भी अनादर करते हैं, उन्हें अपशब्द कहते हैं। सती अपने पति के इस अपमान को सह नहीं पाती और उसी यज्ञ की अग्नि में कूद जाती हैं। सती अपने देह का त्याग कर देती हैं और भगवान शिव को जब सती के बारे में पता चलता है तो वह उस यज्ञ को नष्ट कर देते हैं और दक्ष के अहंकार का नाश होता है। सती ने जिद करके प्रजापति के यज्ञ में शामिल हुई थी, इस कारण उन्हें श्राप मिलता है कि वह हजारों सालों तक कोयल बनकर नंदन वन में निवास करेंगी। इस कारण से इस व्रत को कोकिला व्रत का नाम प्राप्त होता है, क्योंकि देवी सती ने कोयल बनकर हजारों वर्षों तक भगवान शिव को पुनः पति के रूप में पाने के लिए तप किया। उन्हें इस व्रत के प्रभाव से भगवान शिव फिर से प्राप्त होते हैं। कोकिला व्रत के विषय में मान्यता है कि स्त्रियां इस व्रत का पालन करती हैं, उन्हें जीवन में सभी सुख प्राप्त होता है। उनके भीतर उस शक्ति का आगमन होता है जो उन्हें अपने परिवार को जोड़े रखने और हर सुख दुख को सहते हुए आगे बढ़ने की प्रेरणा देता है। इस व्रत को करने से सौंदर्य और रूप की प्राप्ति होती है। इस दिन जड़ी बूटियों से स्नान करना उत्तम होता है। कुछ स्थानों पर कोयल का चित्र अथवा मूर्ति स्वरूप को मंदिर में अथवा ब्राह्मण को भेंट करना बहुत फलदायी माना गया है। इस प्रकार कोकिला व्रत कथा समाप्त। अब सुनिए
शिव जी और माता पार्वती जी की आरती। ओम जय शिव ओमकारा, प्रभु हरे शिव ओमकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओमकारा, एकानन चतुरानन पंचानन राजे, हंसासन गरुड़ासन, हंसासन गरुड़ासन, वृषवाहन साजे। ओम जय शिव ओमकारा, ओम जय शिव ओमकारा, प्रभु हरे शिव ओमकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओमकारा, दो भुज चारु चतुर्भुज, 10 भुज अति सोहे, स्वामी 10 भुज अति सोहे, तीनों रूप निरखते, तीनों रूप निरखते, त्रिभुवन मन मोहे। ओम जय शिव ओमकारा, ओम जय शिव ओमकारा, प्रभु हरे शिव ओमकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओमकारा, अक्षमाला वनमाला मुंडमाला धारी, स्वामी मुंडमाला धारी, चंदन मृग मद चंदा, चंदन मृग मद चंदा, भोले शुभकारी। ओम जय शिव ओमकारा, ओम जय शिव ओमकारा, प्रभु हरे शिव ओमकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओमकारा, श्वेतांबर पीतांबर बाघांबर अंगे, स्वामी बाघांबर अंगे, सनकादिक ब्रह्मादिक, सनकादिक ब्रह्मादिक, प्रेतादिक संगे। ओम जय शिव ओमकारा, ओम जय शिव ओमकारा, प्रभु हरे शिव ओमकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओमकारा, कर के मध्य कमंडलु चक्र त्रिशूल धरता, स्वामी चक्र त्रिशूल धरता, जग करता जग हरता, जग करता जग हरता, जग पालन करता। ओम जय शिव ओमकारा, ओम जय शिव ओमकारा, प्रभु हरे शिव ओमकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओमकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, जानत अविवेका, स्वामी जानत अविवेका, प्रणवाक्षर में शोभित,
चित ये तीनों एका। ओम जय शिव ओमकारा, ओम जय शिव ओमकारा, स्वामी जय शिव ओमकारा। ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओमकारा। त्रिगुण स्वामी जी की आरती जो कोई जन गावे, स्वामी जो कोई जन गावे। कहत शिवानंद स्वामी, कहत शिवानंद स्वामी, मन वांछित फल पावे। ओम जय शिव ओमकारा, ओम जय शिव ओमकारा। प्रभु हर शिव ओमकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओमकारा, ओम जय शिव ओमकारा। प्रभु हर शिव ओमकारा, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, ब्रह्मा विष्णु सदा शिव, अर्धांगी धारा। ओम जय शिव ओमकारा, ओम जय शिव ओमकारा। जय पार्वती माता, मैया जय गौरा माता। ब्रह्म सनातन देवी, ब्रह्म सनातन देवी, शुभ फल की दाता। जय पार्वती माता, जय पार्वती माता, मैया जय पार्वती माता। ब्रह्म सनातन देवी, ब्रह्म सनातन देवी, शुभ फल की दाता। जय पार्वती माता। अरि कुल कंटक नासिनी, निज सेवक त्राता। मैया निज सेवक त्राता। जग जननी जगदम्बा, जग जननी जगदम्बा, हरि हर गुण गाता। जय पार्वती माता, जय पार्वती माता, मैया जय गौरा माता। ब्रह्म सनातन देवी, ब्रह्म सनातन देवी, शुभ फल की दाता। जय पार्वती माता। सिंह को वाहन साजे, कुंडल है साथा। मैया कुंडल है साथा। देव बधू जस गावत, देव बधू जस गावत, नृत्य करत ताथा। जय पार्वती माता, जय पार्वती माता, मैया जय गौरा माता। ब्रह्म सनातन देवी, ब्रह्म सनातन देवी, शुभ फल की दाता। जय पार्वती माता। सतयुग रूपशील अति सुंदर, नाम सती कहलाता। मैया नाम सती कहलाता। हेमांचल घर जनमी, हेमांचल घर जनमी, सखियन संग राता। जय पार्वती
माता, जय पार्वती माता। मैया जय गौरा माता, ब्रह्म सनातन देवी, ब्रह्म सनातन देवी, शुभ फल की दाता, जय पार्वती माता। शुंभ निशुंभ विदारे हेमांचल स्थाता, मैया हेमांचल स्थाता। सहस्रभुजा तनुधर के, सहस्रभुजा तनुधर के, चक्र लियो हाथा, जय पार्वती माता, जय पार्वती माता। मैया जय गौरा माता, ब्रह्म सनातन देवी, ब्रह्म सनातन देवी, शुभ फल की दाता, जय पार्वती माता। सृष्टि रूप तू ही है जननी, शिव संग रंग राता, मैया शिव संग रंग राता। नंदे भृंगी बीन लही, नंदे भृंगी बीन लही, सारा जग मद माता, जय पार्वती माता, जय पार्वती माता। मैया जय गौरा माता, ब्रह्म सनातन देवी, ब्रह्म सनातन देवी, शुभ फल की दाता, जय पार्वती माता। देवन अर्ज करत हम चरण ध्यान लाता, मैया चरण ध्यान लाता। तेरी कृपा रहे तो, तेरी कृपा रहे तो, मन नहीं भर माता, जय पार्वती माता, जय पार्वती माता। मैया जय गौरा माता, ब्रह्म सनातन देवी, ब्रह्म सनातन देवी, शुभ फल की दाता, जय पार्वती माता। मैया जी की आरती भक्ति भाव से जो जन नित्य गाता, मैया जो जन नित्य गाता, नित्य सुखी रह करके, नित्य सुखी रह करके, सुख संपत्ति पाता, जय पार्वती माता, जय पार्वती माता। मैया जय गौरा माता, ब्रह्म सनातन देवी, ब्रह्म सनातन देवी, शुभ फल की दाता, जय पार्वती माता, जय पार्वती माता। मैया जय गौरा माता, ब्रह्म सनातन देवी, ब्रह्म सनातन देवी, शुभ फल की दाता, जय पार्वती माता। मैया जय गौरा माता। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं, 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 श्री शिवाय नमस्तुभ्यं,
श्री शिवाय नमस्तुभ्यं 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 कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि कर्पूरगौरं करुणावतारं
संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे
भवं भवानी सहितं नमामि। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। देहि सौभाग्यम् आरोग्यं देहि मे परमं सुखं। रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि।
रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि देहि सौभाग्यमारोग्यं देहि मे परमं सुखं रूप